हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक। दोस्तों ये 150 पल्सर है मेरे पास में BS6। और इस गाड़ी के अंदर एक प्रॉब्लम आई है। कस्टमर एक प्रॉब्लम लेके आया है। कस्टमर का कहना है कि गाड़ी बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रही है, धड़धड़ा रही है गाड़ी, चलते हुए बहुत ज़्यादा हिलता हुआ महसूस देता है इसका वाइज़र और पीछे से भी। तो ये मैं आपको खोल करके अब दिखाता हूँ। पहले तो मैं स्टार्ट करके दिखा दूँ कि इसका इंडिकेटर कितना ज़्यादा इसका वाइब्रेट कर रहा है। आप इसमें देखिएगा इंडिकेटर किस तरीके से हिल रहा है दोस्तों। तो इसका मतलब ये है कि इस गाड़ी के क्लच में प्रॉब्लम है। कस्टमर का कहना है मैंने गाड़ी कहीं खुलवाई नहीं है, तो हो सकता है कंपनी की तरफ से भी कई बार टाइमिंग आउट बंधा हुआ आ जाता है, तो वो टाइमिंग हम इसका चेक करेंगे। ये देखो क्रैंक हमारी इस समय टॉप पर है। मैंने क्लच खोल लिया है इसका, क्रैंक हमारी टॉप पर है और जो हमारा सीजर गियर है वह लगा हुआ ठीक है, लेकिन जो हमारा बैलेंसर गियर है उस पे जो बिंदी का निशान है वो गलत है, यानी कि वो बिंदी के निशान पर सेट नहीं होना चाहिए था, दूसरी जगह सेट होना चाहिए था। इसमें गाड़ी के अंदर यही गलती क्यों हुई है, दूसरी जगह कहाँ सेट होना चाहिए वो भी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। मैं एक बारी आपको क्रैंक घुमा के दिखाता हूँ इसकी। अभी पिस्टन इसका टॉप पर है गाड़ी का हमारी, और पिस्टन को अगर मैं नीचे की तरफ करता हूँ, अभी ये टॉप पे है, अगर मैं पिस्टन को घुमा करके नीचे की तरफ करता हूँ तो तब इसका टाइमिंग बैलेंसर गियर का हमारा ठीक आएगा। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। पिस्टन को घुमाने के बाद, यानी कि क्रैंक को घुमाने के बाद पिस्टन को नीचे लेके आता हूँ। मैं एक चक्कर इसका लेता हूँ पूरा क्रैंक का, और फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखो हमारी क्रैंक टॉप पे आ चुकी है, लेकिन इस समय इसका पिस्टन नीचे है। तो ये मैं जो आपको अब दिखाने वाला हूँ बैलेंसर गियर का टाइमिंग, यहाँ पर इसका टाइमिंग बंधना चाहिए था दोस्तों। इस जगह इसका टाइमिंग बनना चाहिए था, ना कि वो जो बिंदी दे रखी है, बिंदी का जो निशान है, ज़ीरो का जो निशान है, उस पर नहीं बंधना चाहिए था। तो ये या तो कंपनी की गलती है, कस्टमर हमें बता नहीं रहा है। कस्टमर का कहना है मैंने गाड़ी कहीं नहीं खुलवाई है, तो हो सकता है कंपनी से आया और हो सकता है कि कस्टमर ने कहीं खुलवाई हो गाड़ी, वहाँ इसका टाइमिंग आउट हो गया हो। तो अब मैं इसका क्लच वगैरह सब खोलता हूँ और अच्छे तरीके से आपको समझाता हूँ, दिखाता हूँ। इसका टाइमिंग यहाँ से मिलना चाहिए, बिंदी हमारी नीचे की तरफ है, ये है बिंदी। ये किसी ने उल्टा यानी घुमा करके बैलेंसर गियर को उल्टा करके तब इसका टाइमिंग बांधा हुआ था, जबकि यहाँ पर नहीं बंधना चाहिए। यहाँ तो बैलेंसर गियर रुकेगा ही नहीं। अगर हम इसको छोड़ते हैं तो बैलेंसर गियर वहाँ रुकेगा ही नहीं, बैलेंसर गियर यहाँ रुकता है, तो यहाँ इसका टाइमिंग होना चाहिए। अभी मैं आपको बैलेंसर गियर को बाहर निकाल के भी एक बारी समझा देता हूँ कि कहाँ पर हमारा किस तरीके से बैलेंसर गियर की फिटिंग रहती है सही। तो ये बैलेंसर गियर हमारा इस तरीके से रहना चाहिए दोस्तों, तब हम इसका टाइमिंग मिला सकते हैं। जबकि ये बैलेंसर गियर उल्टा किया हुआ था किसी ने, इस वजह से हमारी गाड़ी ये वाइब्रेशन कर रही थी, धड़धड़ा रही थी बहुत ज़्यादा। सिर्फ एक यही वजह थी इसकी, और इसकी वजह से हमारा सीजर गियर भी ख़राब हो जाता है। अगर टाइमिंग आउट बन जाता है बैलेंसर गियर का तो हमारा सीजर गियर में भी प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि उसका स्प्रिंग परमानेंट जोर मारता रहता है खड़ी गाड़ी में भी। अगर टाइमिंग इसका आउट होता है, ऐसे बंधा हुआ था जबकि ऐसे नहीं होना चाहिए था। अब मैंने इसका सीजर गियर लगाया है और मैंने टाइमिंग इसका सही किया है। तो दोस्तों हमारी क्रैंक भी टॉप पर है। अब इस गाड़ी के अंदर हम पिस्टन फिटिंग करते हैं, यानी क्लच कोटरा फिटिंग करते हैं। क्लच कोटरा लगाने के बाद मैं आपको फिटिंग करके इसकी पूरी कंप्लीट, और मैं फिर आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी हमारी ठीक रहती है कि नहीं रहती है, वाइब्रेशन इसकी बंद होती है कि नहीं होती है। क्लच कोटरा हम लगा चुके हैं, क्रैंक टॉप पर है, बैलेंसर गियर का टाइमिंग भी ठीक है, और अब स्टार्ट करते हैं हम गाड़ी को, देखते हैं। तो देखो दोस्तों अब इतनी पहले की तरह वाइब्रेट नहीं कर रही है गाड़ी। मैं आपको इंडिकेटर फिर से दिखा देता हूँ, लेकिन दूसरी साइड का दिखा रहा हूँ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।